नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हूँ माइक्रोमैक्स इन नोट 1 के बारे में। दोस्तों, माइक्रोमैक्स इन नोट 1 के स्पीकर में आपको भी प्रॉब्लम है, आपको स्पीकर में अगर आवाज़ नहीं सही से आ रही है और आवाज़ कम ज़्यादा आ रहा है तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको अपना सेटिंग में आ जाना है। जैसे कि मैंने अपना सेटिंग खोल लिया हूँ। फ़ोन को सेटिंग खोलने के बाद यहाँ पर आपको एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी यहाँ पे ऑप्शन है, अकाउंट्स के नीचे एक्सेसिबिलिटी, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे मैंने एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक किया दोस्तों, यहाँ पे नीचे में आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको दिखाई पड़ रहे होंगे जो यहाँ पे आपको ऑडियो एंड स्क्रीन नेक्स्ट यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो आपको मेन्यू ऑडियो यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है दोस्तों, तो आपको मेन्यू ऑडियो को ऑन कर देना है। जैसे दोस्तों आप मेन्यू ऑडियो को ऑन कर दीजिएगा और इसके बाद दोस्तों आपको सॉन्ग प्ले करके सुनना है और इसके बाद लेवल के हिसाब से आपको जहाँ पे ये सेटिंग अच्छा आवाज़ दे वहाँ पे आपको कर लेना है। दोस्तों, कितना फ़ोन में होता है कि हाई में भी मतलब राइट में भी अच्छा आवाज़ देता है और कितना में होता है कि लेफ़्ट में भी अच्छा आवाज़ देता है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, आपको हिसाब से अपना राइट लेफ़्ट करके सेटअप कर लेना है। सेटअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इसके भी ऑप्शन आपको ऑन कर देने हैं। जो आप इसे ऑन कर दीजिएगा तो आपको काफ़ी सुविधा रहेगा क्योंकि इसी का एक ही सेटिंग ये भी है दोस्तों। आपको ये भी ऑन कर देना है और इसके बाद यहाँ पे बैक आ जाना है और इसके बाद दोस्तों आप सॉन्ग प्ले करके चाहे तो सुन सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको सॉन्ग नहीं सुना सकता हूँ, इस कारण आप सॉन्ग इसमें सुन सकते हैं। बहुत ही अंतर आवाज़ आ चुका है दोस्तों। इसी तरह से आप अपने फ़ोन को ठीक कर सकते हैं, जैसे कि ऑडियो में गड़बड़ी हो तो। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कीजिए लाइक। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं हम अगले वीडियो।